देखते हैं कौन सी गाड़ी इस टेप को तोड़कर पास करती है। ट्रैक्टर। अबे भाई, इतनी बड़ी ट्रैक्टर से इस टेप को कुछ नहीं हुआ। स्केटिंग जूता। और ये क्या, ये स्केटिंग जूता तो इसे आसानी से पार कर लेता है। रोड रोलर। ये रोड रोलर तो इस टेप को बड़े आसानी से तोड़ के पार कर जाता है। स्कूटी। और ये क्या, ये स्कूटी तो इस टेप को कुछ नहीं तोड़ पाया। वीडियो आगे देखने से पहले अगर आप भी इन कारों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हैं तो इस वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। व्हील चेयर। और ये व्हील चेयर तो कमाल कर दिया।